बिल्ली की बच्ची केला खा रही होती है, तभी बंदर आके उसका केला छीन के चला जाता है और अकेले ही पूरा केला खा जाता है। और बिल्ली की बच्ची रोने लग जाती है, तभी उसको एक चूहिया देखती है और चूहिया उसके पास जाती है। पास जाके उसको एक अच्छा सा मछली खिलाती है। उसके बाद बिल्ली की बच्ची खुश हो जाती है और दोनों साथ में चले जाते हैं चूहिया के घर। और चूहिया उसको सोने के लिए बिस्तर देती है और उड़ने के लिए कंबल भी देती है। और बिल्ली के खाने के लिए चूहिया गाजर लेने जाती है और वहाँ से बहुत सारा गाजर इकट्ठा करके लाके बिल्ली को खाने के लिए देती है। बिल्ली बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। कभी चूहिया मछली लेने के लिए किसी घर में गई होती है और वो जाल में फंस जाती है, जिससे उसका बहुत ज़्यादा खून निकल जाता है। तभी बिल्ली आके उसको उठा के हॉस्पिटल ले जाती है। हॉस्पिटल ले जाने के बाद चूहिया का वहाँ इलाज कराती है और बिल्ली भी उसका ख्याल रखने लगती है। ये क्या आपने चूहे बिल्ली की दोस्ती के लिए लाइक भी नहीं किया?